गणपती बाप्पा मोरया मंगलमूर्ती मोरया तुम्हा सर्व गणेश भक्तांना एम सी एन न्यूजतर्फे गणेशोत्सवाच्या हार्दिक शुभेच्छा जालना शहर महानगरपालिका स्वच्छता विभाग प्रस्तुत बाप्पा माझा या विशेष कार्यक्रमामध्ये मी साहिल पाटील तुम्हा सर्वांचं सहर्ष स्वागत करतो जालन्याच्या जा बाबतीत नेहमीच म्हटलं जातंय की जालना का पालना या शहराला उद्योगधंदे आहेत या शहराची राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय बाजारपेठेत एक वेगळी ओळख आहे या शहरामध्ये धनाढ्य लोक राहतात अशी या शहराची ओळख आहे त्यामुळेच या शहराला कदाचित जालना सोने का पालना असं म्हटलं जात सा असावं मात्र आपल्या शहरात आमच्या शहरात फक्त मानसच श्रीमंत नाही तर इथे देवही श्रीमंत आहेत सध्या मी आहे जालना शहरातील अनोखा गणेश मंडळात आणि या गणेश मंडळाचा गणपती बाप्पा एक दोन लाख नव्हे तर तब्बल दोन कोटी रुपयांचा आहे तुमचा विश्वास बसणार नाही मात्र एकशे आठ किलो चांदी आणि सोनं वापरून ही गणेश मूर्ती बनवलेली आहे आणि ही गणेश मूर्ती सुमारे दोन कोटींची असल्याची माहिती येथील आयोजकांच्या वतीनं देण्यात येते चला तर आज आपण पाहूयात अनोखा गणेश मंडळ स्थापनेमागचा उद्देश काय येथील दोन कोटी रुपयांची जी गणेश मूर्ती आहे ती संकल्पना कशी सुचली या गणेश मंडळाची स्थापना कधी झाली या सर्व गोष्टींचा उहापोह आपण या पहिल्या भागात करणार आहेत तत्पूर्वी जालना शहराला स्वच्छ ठेवण्याची जबाबदारी महानगरपालिकेची असली तरी आपण सर्वांनी आपलं शहर स्वच्छ ठेवावं या गणेशोत्सवात महापालिकेने ठरवून दिलेल्या ओला कचरा आणि सुका कचरा या नियमावलीचा वापर करावा हे आवाहन जालना शहर महानगरपालिकेच्या वतीनं आम्ही करतो चला तर आपण आता जाणून घेऊयात आत की जी आपल्यासमोर दिसते एक सुंदरशी साजेशी सोनं आणि चांदीने सजलेली श्री गणरायांची मूर्ती या मूर्तीचा या मूर्तीची दोन वर्षापासून प्रतिष्ठापना अनोखा गणेश मंडळाकडून करण्यात येते जालना शहरातील छत्रपती शिवाजी महाराज चौकात ही गणेश मूर्ती गेल्या दोन वर्षापासून प्रतिष्ठापना करून विधिवत पूजा अर्चा करण्यात येते आणि दहा दिवस येथील गणेश भक्त या मूर्तीची पूजा अर्चा करतात या गणेशो या गणेश मंडळाचे जे संस्थापक अध्यक्ष आहेत या परिसरातून सुमारे पंचवीस वर्ष नगरसेवक राहिलेले आहेत जगदीश भरतीया आपण त्यांच्याकडून सगळंच जाणून घेणार आहोत हा जगदीशजी तुमचं खर तर एम सी न्यूजच्या या पहिल्या भागामध्ये विशेष स्वागत पहिला प्रश्न मुळात राज्यभरात अशी मूर्ती मी तरी कुठे ऐकलेली नाही सुमारे दोन कोटी रुपये किंमत सांगितली जाते सोनं आणि चांदीचा सा आपला गणपती आहे ही संकल्पना कशी सुचली काय सांगाल श्री अनोखा गणेश मंडल सभी भक्तजनो का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता है अनोखा गणेश मंडल का यह हमारा दसवा साल है और हमारे मेंबर करीब सौ मेंबर हम अनोखा गणेश मंडल के सब में पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ क्या अनोखा गणेश मंडल एक रुपये भी वर्गनी किसी से हम लेते नहीं आठ साल से हमारे सभी मेंबर रात दिन मेहनत कर रहे थे फिर हमें यह मूर्ति की कल्पना जालना क्रिटिकल हॉस्पिटल डॉक्टर अरविंद सोनी की कैबिन में हम लोग जाते थे तो सेम टू सेम मूर्ति वहाँ ऐसी लगाई गई है तो हम वहाँ पर एक दिन हमारे इसके शिल्पकार अनिल जी गोयल और योगेश जी मानदाना इन्होंने हम ऐसा निर्णय लिए कि हमें एक अच्छी भव्य दिव्य मूर्ति सभी भक्तगणों के लिए लानी चाहिए तो हम ऐसे ही बैठे थे दोपहर के टाइम चर्चा चल रही थी तो ऐसा ही हम लोग खामगाँव चले गए गणपति की मूर्ति देखने के लिए विश्वकर्मा ज्वेलर्स जांगड़ जी जो पूरे ऑल इंडिया में फेमस है चांदी के लिए तो वहाँ पर गए तो हमारे इतने अच्छे लगते थे क्या वहाँ पर सेम टू सेम एक छोटी सी मूर्ति एक फुट की ऐसी थी वहाँ पर तो हमने कल्पना ली क्या एक भव्य मूर्ति हमें बनाना चाहिए तो कोई बोल रहा था एक सौ किलो की कोई इकहत्तर किलो की सौ किलो की तो यह बढ़ते बढ़ते भगवान की कृपा से एक सौ आठ किलो तक यह मूर्ति बन गई और बनने के बाद इसे करीब करीब एक साल पूरा बनाने में लगा यह इतना अच्छा सुंदर रूप यह मूर्ति का आया और यह जालना लाने के बाद सब में यहाँ पर दर्शन के लिए इतनी हजारों की भीड़ यहाँ उमड़ रही थी तो किसी ने हमारे को यहाँ चढ़ावा भी दान अच्छा किया और यहाँ पर गोल्ड भी दान हमें और चांदी भी दान मिला तो फिर हमने सब लोगों ने एक संकल्पना की धीरे धीरे क्यों नहीं सब मिलके इसे एक गोल्ड का रूप भी हम भक्तगणों के लिए देना चाह रहे थे फिर पहले साल हमने इसे करीब करीब पंद्रह तोले के आसपास गोल्ड चढ़ावा किया है और यह साल भी हमने अच्छा गोल्ड चढ़ावा किया है आपके सामने आप देख सकते हैं एक भव्य चांदी की और गोल्ड का रूप में आपको यह दिखाई दे रही है और हमारे मेंबर द्वारा आने वाले साल भी हम इसे और गोल्ड का चढ़ावा करने जा रहे हैं और एक भव्य दिव्य अनोखा गणेश मंडल का एक जालना वासियों के लिए बीस हज़ार स्क्वेयर फुट में एक भव्य मंदिर हम ब्लैक स्टोन में यहाँ बना रहे हैं उसकी भी प्लानिंग हमारी चालू एक अच्छी जगह मिलते ही हम इसकी कल्पना शुरू करने वाले हैं मंदिर में सभी सुविधा हम जालना वासियों को और भक्तगणों को देने का ऐसा सोच रहे हैं और उसी के साथ जब मंदिर की हमारी स्थापना होंगी तो हमारी ऐसी मनोकामना भक्तजनों की ओर से और सभी सदस्यों से रहेंगी इसे चांदी तो हो गई गोल्ड भी हो गई एक हीरे हम डायमंड इसे जहाँ पर भी आपको स्टोन देख रहे हैं हमारी कोशिश ऐसी रहेंगी सभी भक्तगणों द्वारा स्थापना के पहले इसे हीरे और डायमंड हम एक चढ़ाकर एक अच्छा रूप और सभी भगवान के लिए भक्तगणों के लिए अनोखा गणेश मंडल ऐसी कोशिश कर रहा है आता तुम्हें मनाला सद्या दिशते ये जी श्री ची मूर्ति है सोना है चांदी है कई ठिकाणी जे रंगीत डायमंड्स लावले है या ठिकाणी तुम्ही ओरिजिनल डायमंड लावायचे तुमचं म्हणजे मान मनीषा मन, आहे कधीपर्यंत होऊ शकेल कोणत्या वर्षी आम्हाला या ठिकाणी सोनं चांदीच नाही तर डायमंडचे चे बाप्पा पाहायला मिळतील अभी हमारी कल्पना ऐसी है की साल भर में हमारा मंदिर बनना चाहिए लेकिन स्टोन का होने के कारण ओरिजिनल पत्थर होने के कारण हमें ऐसा लग रहा की दो साल उसको लगेंगे अगले गणपती के हम जब विसर्जन रेंगा तो एक भव्य रैली का आयोजन हम यहाँ से जहाँ पर भी मंदिर बनेगा एक भव्य रैली हम निकालेंगे पूरे जालना के भक्तगणों को साथ में लेके तो मंदिर की स्थापना होने के पहले हम इसे 100% परसेंट डायमंड हम सभी भक्तगणों और हमारे मेंबर द्वारा भगवान को चढ़ावा 100% परसेंट हम करने आगे तुमच्या गणेश मंडळात अनोखा गणेश मंडळ आहे किती सदस्य आहेत आणि हा जो खर्च आहे याची तजवीज कशी करता कारण असंही ऐकण्यात आलं की तुम्ही कुठल्याही प्रकारची वर्गणी बाहेरच्या लोकांकडून घेत नाहीत हमारे जब पहला हमारा अनोखा गणेश मंडल बना था इसमे पहिले साल तीस मेंबर थे फिर पचास हुए फिर सत्तर हुए फिर बढते बढते आज कम से कम एक सौ दस हमारे अनोखा गणेश मंडल के मेंबर है सभी हमारे व्यापारी वर्ग इसमें मेंबर है और हमारे मेंबर जो भी है उनका काफ़ी योगदान चांदी को और गोल्ड को रहा है अनिल जी गोयल योगी जी मानना रहा सतीश अग्रवाल रितेश जी मिश्रा अतुल जी मंत्री डॉक्टर सोनी संजय रूपम धीरेन्द्र मेहरा बबलू जी सारस्वत ऐसे सभी मेंबर हमारे यहाँ योगदान किए और हमने आने वाले मंदिर जो हम स्थापना कर रहे हैं और मूर्ति का हमने ट्रस्ट भी यहाँ बनाया है अनोखा चैरिटेबल ट्रस्ट और हमने मूर्ति जो भी ली है एक आपको बताना चाहता हूँ यह पूरा जीएसटी एस भर के और नंबर एक में हमने इसकी कल्पना की है या तो विविध सांस्कृतिक कार्यक्रम पुम्मी घ वर्षी का तुम्सा गणेशोत्सव कसा कारण मुख्य आकर्षण श्रीन की मूर्ति हैच यतिरिक्त तुम्हें बरेस कार्यक्रम घता है क्या काय कार्यक्रम हर साल हमारे खुद के यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड रहते सी सी टी वी हम खुद लगाते और उसके बाद यहाँ पर छः दिन हम अन्नदान करते हजारों के तादाद में यहाँ पब्लिक लाइन में लग के अन्नदान लेते हमारे सभी मेंबर वहाँ सेवा करते हैं अन्नदान में हम रोज़ अलग अलग व्यंजन बनाते हैं कभी इडली कभी वड़ा कभी कचोरी कभी साबुदाना चढ़ा और आखिरी में विदाई के साथ हम असली घी के मोतीचूर के लड्डू दस हज़ार पंद्रह हजार यहाँ पर पब्लिक के लिए प्रसाद के रूप में बनाते हैं उसी के साथ एक लाइव झाकी जो कि पिछले बार हमने हरियाणा से लाई थी उसमें तीस कलाकार खूब खूब हर भगवान के रूप में एक कला अपनी यहाँ पर बताते हैं तो वह झांकी का बहुत ही आकर्षित सभी भक्तगणों को लग रहा था तो डिमांड भी थी तो यह बार भी हम उन्हें वापस न्योता जालना के लिए दिए है आने वाले इकतीस तारीख से एक भव्य झांकी का रूप आप जालना में छत्रपति शिवाजी महाराज पुतले पर आपको दिखाई देगा आज शेवट प्रश्न इतकी सुंदर आकर्षक सुबह बापा की है सोना है चांदी है चोरन की भीतिपन है सहा दिवस सहा दिवस गणेशोत्सवात ही जी रिस्क आहे एक मोठी रिस्क आहे हे सो, जो सुरक्षेचा प्रश्न आहे हा कसा सोडवला जातो रात्रीला पोलिसांचा सहकार्य असतं का पहिली बाहेगा समझो आप बता रहे चोरों का या आपको डर है मैं भगवान की मूर्ति में इतनी शक्ति है यहाँ पर चोर भी आए तो कुछ ना कुछ भगवान को चढावा करके यह हमारे को इतना भरोसा है और पर हम हमारे छे बाउंसर चौबीस घंटे के लिए हमने अनोखा मंडल की ओर से लगाए हुए हमारे कार्यकर्ता भी यहाँ सोते हैं और हमारे को यहाँ के एस साहब डी साहब सभी नौपानी साहब और भारतीय जी पी का सभी का हमको यहाँ सपोर्ट है चार वो पुलिस वाले हमको बंदूकधारी यहाँ पर नाइट में देते हैं एक पंद्रह से बीस लोगों का यह सिक्योरिटी रात भर चौबीस घंटे रहता है और चप्पे चप्पे पर यहाँ पर सीसीटीवी अनोखा गणेश मंडल की ओर से लगाए गए हैं थैंक यू आखर पाहिलं तर सुमारे दोन कोटींचे बाप्पा जालना शहरातील छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळा परिसरात विराजमान झालेले आहेत गेल्या दोन वर्षापासून या ठिकाणी एकशे आठ किलो चांदी आणि सोन्याची ही मूर्ती विराजमान असते जालना जिल्ह्यातील गणेश भक्तांना ही मूर्ती पुढील गणेशोत्सव काळात या ठिकाणी पाहायला मिळणारच आहे मात्र जालना जिल्ह्याचं प्रमुख आकर्षण म्हणून सध्या या मूर्तीकडं बघितलं जात आहे त्यामुळं गणेश गणेश भक्तांनी छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळा पुतळा परिसरात या ठिकाणी होत असलेल्या विविध सांस्कृतिक कार्यक्रमांचाही लाभ घेतला पाहिजेत पर जिल्ह्यातील नागरिकां नागरिकांनी आणि गणेश भक्तांनी या ठिकाणी येऊन लाभ घेतला पाहिजेत असं आवाहन देखील मंडळाच्या वतीने करण्यात आलं आहे त्याचं विविध सांस्कृतिक कार्यक्रम विविध देखावे या ठिकाणी आयोजित करण्यात आलेलं आहे त्यामुळं हिप या गणेश मंडळाचं प्रमुख आकर्षण ठरणार आहे कॅमेरामन सुनील खरास सा, साहिल पाटील एम न्यूज चालना